So what was the starting salary which you started with? Around 6, and I would have been more aware aapke videos vagera dekhta. Usse pehle Microsoft ki salary ka range kya tha? तो सर्विस नाउ में मेरे सारे राउंड्स ऑलमोस्ट डी एस ए के हुए थे. आई स्टार्टेड माई करियर विद 5.5. मैंने टीसीएस से अपनी जर्नी स्टार्ट की. मैंने वहाँ पे 5 months काम किया. जब मैं कॉलेज में थी तो मैं अवेयर नहीं थी कि डी एस ए का कितना इंपॉर्टेंस है. अभी जैसे मैं अप्लाई कर रही थी तो मैं रेफरल के थ्रू अप्लाई करती थी, लेकिन तब भी मुझे कॉल्स नहीं आ रहे थे. ये रिसेशन वगैरह का जो भी था मार्केट कंडीशन के वजह से, एक टाइम पे ऐसा लग रहा था मैं क्यों अप्लाई कर रही हूँ, आ ही नहीं रहा कॉल्स. मैं जब कॉलेज में थी तो मेरा सबसे बड़ा मिस्टेक मुझे ये लगता है कि मैं अवेयर नहीं थी. आई स्टार्टेड फ्रॉम 7 LPA इन टीसीएस. आप टेस्ट इंजीनियर से डेवलपर कैसे बनते? मैं वीकेंड्स पे भी काम करता था. मुझे ऐसा लगता है कि काफी चीजें मैंने मिस कर दी जो नहीं करनी चाहिए. 5 दिन अच्छे से काम करेंगे तो 2 दिन अच्छे से रिलैक्स करेंगे. हमें बहुत तरीके के डाउट्स होते हैं जब हम अपनी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग जर्नी स्टार्ट कर रहे होते हैं कि हाउ कैन वी गेट प्रमोशंस, हाउ कैन वी बिकम अ बेटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर, एंड जो अगर आप सर्विस बेस्ड कंपनी में तो प्रोडक्ट में कैसे स्विच करते हैं. सो आई हैव आस्क्ड सिमिलर क्वेश्चन टू 4 पीपल. सबका अलग अलग एक्सपीरियंस है, सबने अलग अलग चीजों में फोड़ा हुआ है. वन गॉट फ्रॉम टीसीएस टू माइक्रोसॉफ्ट, वन हैज बीन इन माइक्रोसॉफ्ट फॉर मोर देन 10 ईयर्स एंड इज अ प्रिंसिपल सॉफ्टवेयर इंजीनियर. अनदर वन हैज shifted to a senior software engineer at Salesforce, worked at Microsoft as well, and the fourth one is currently working at Google, started from OpenText, and they are from a tier 2 tier 3 college. So काफी interesting video है, ध्यान से देखना, like कर देना अगर अच्छी लगे तो, and subscribe कर लेना channel को if you haven't already. Let's keep 5000 like target and we'll get similar videos on this channel. And yeah, cohort 3.0 is about to launch. algoprep.in पे जाके definitely check out कर सकते हो, and it's gonna be even better. We have added some new amazing things in this cohort, and launch video काफी जल्दी आने वाली है. You can go pre-register on the website till then. And yeah, let's start the video. So hi, meet Archie. Can you please introduce yourself? Hi everyone, I am Archie. I currently work at Google. And I'm a software engineer working in Google Cloud. Great. So आप लोगों ने LinkedIn पर most probably देखा होगा. If you don't follow her, you can follow her. So आपने अपनी journey कहाँ से start करी थी? मैंने अपनी journey start की थी in OpenText as a software engineering intern. Okay. Yeah. And then like what was your career trajectory? Like कहाँ से फिर कहाँ move किया? तो उसके बाद I got a role as a full time engineer after 4 months. उसके बाद after working for 3 years I switched to ServiceNow. Okay. And currently I work in Google from this January. Great. So, जब आपने OpenText से ServiceNow पे move किया था, so what sort of preparation did you do? किस type की preparation चाहिए थी? तो ServiceNow में मेरे सारे rounds almost DSA के हुए थे, और एक last round हुआ था, it was on design, basically on DB design towards that side. तो वो almost DSA था, I had around 5 interviews. Got it. And Google में भी similar ही हुआ, Google में mostly सारे rounds DSA related ही हुए होंगे. हाँ, but Google में एक phone screening, then 3 DSA rounds, one Google Ugliness and one team matching. Yeah. Got it. अब अगर आपको अपने एक younger self को suggestion देना है, she was in first year of college or was just graduating, तो what would that be? तो मैं suggestion देना चाहूँगी कि डरना नहीं चाहिए. We all are scared of failure, but you should try. अगर try करेंगे तब भी होगा, and we should believe that other people are doing it, so you are also capable like them. And also the earlier you start in your career, the easier it is for you. So yeah, that's my advice. Great. And like, what was the salary that you started with when you were in OpenText? And अभी अगर बताना है तो कितना X you have? I started my career with 5.5, which has become 8 to 10 times now. Great. Thank you so much. And you can follow her on LinkedIn. Thank you. So, hi. Can you please introduce yourself? Hi, I'm Bharat Ahuja, Principal Software Engineer at Microsoft. So, aapne apni journey start kahan se kari thi? Microsoft as an intern. Okay. 2013 mein. Uske baad 2014 mein Estate at Microsoft. 2015 mein ST. 2016 mein Redmond move kar gaya. 2019 mein wapas aaya. 19 में आया था एज अ 61 SD2, फिर SD2 से सीनियर से प्रिंसिपल. ग्रेट. सो आपने SDET से आपने SDE में स्विच किया था. सो ये जनरली लोग ना कंफ्यूज होते हैं कि आप टेस्ट इंजीनियर से डेवलपर कैसे बनते हो. सो उसमें कोई एक दो टिप्स हों आपके? तो बेसिकली देखो, टेस्टर भी कोडिंग करता है बट कंपेटिवली कम कोडिंग करता है, तो डेव के साथ ज़्यादा कोडिंग का रहता है. तो टिप यही रहती है कि फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग करो और कोडिंग पे ज़्यादा फोकस करो. अगर कोडिंग कर सकते हो तो कभी भी डेवलपर बन सकते हो. तो या दैट्स बेसिकली मेन टिप कि फोकस ऑन योर कोडिंग, इंप्रूव योर कोडिंग, मतलब अच्छा कोड लिखो. एंड एक कोई सजेशन हो फॉर योर यंगर सेल्फ, जैसे जब आप कॉलेज में थे या जब आपने फर्स्ट जॉब स्टार्ट करी, कोई एक चीज़ ऐसी जो आप चेंज कर सकते हो उस टाइम पे, तो वो क्या होता? या मतलब शुरू में मैंने वर्क लाइफ बैलेंस को बिल्कुल ध्यान नहीं दिया. 2019 से मैंने ध्यान देना चालू करा है. उसके पहले मैं वीकेंड्स पे भी काम करता था. मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी चीज़ें मैंने मिस कर दी जो नहीं करनी चाहिए थी. तो या बिकॉज सिंस हमें ये सब पूरी लाइफ टाइम करना है,
तो एक दिन दो दिन स्ट्रेच करके कुछ होगा नहीं, तो 5 दिन अच्छे से काम करेंगे, 2 दिन अच्छे से रिलैक्स करेंगे. ग्रेट, सो थैंक यू सो मच. थैंक यू. फॉलो कर सकते हैं लिंक्डइन पे, प्रोफाइल इन द डिस्क्रिप्शन. थैंक यू. सो कैन यू प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ? यस, माय नेम इज स्वाति झा एंड आई हैव करेंटली जॉइंड माइक्रोसॉफ्ट. सो आई एम अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर एंड आई एम फ्रॉम झारखंड. ग्रेट. सो कौन सी कंपनी से आपने स्टार्ट किया था एंड व्हिच ईयर डिड यू ग्रेजुएट इन? ओके, आई ग्रेजुएटेड इन 2021. देन मैंने टीसीएस से अपनी जर्नी स्टार्ट की. मैंने वहाँ पे 5 मंथ्स काम किया एंड देन आई स्विच टू सैमसंग. फिर वहाँ पे 1.5 ईयर्स काम करने के बाद नाउ रिसेंटली आई हैव जॉइन माइक्रोसॉफ्ट. सो व्हेन यू आर मूविंग फ्रॉम टीसीएस टू सैमसंग, सो सर्विस टू प्रोडक्ट स्विच करने के लिए, व्हाट ऑल डिड यू प्रिपेयर एंड हाउ डिफिकल्ट वाज इट? बिकॉज इंटरव्यू कॉल्स नहीं आ रहे होंगे पहले, एंड वो सब कैसे टैकल किया? लाइक जब मैं कॉलेज में थी तो मैं अवेयर नहीं थी कि डीएसए का कितना इंपॉर्टेंस है. तो जब मैं टीसीएस ज्वाइन कर ली, उसके बाद थोड़े मैं वीडियोस वगैरह देखने लगी यूट्यूब पे, तब मुझे पता चला कि डीएसए पढ़ना है. फिर मैं जब टीसीएस में थी तब से मैंने अपने डीएसए प्रिपरेशन स्टार्ट की. तो फिर जब सैमसंग का अपॉर्चुनिटी मिला देन आई वॉज एबल टू क्रैक इट आफ्टर इन 5 मंथ्स ओनली. फिर मैं डीएसए से ऑलरेडी प्रिपेयर थी, तो अभी जब मुझे माइक्रोसॉफ्ट सर्च करना था तो माई मेन फोकस वॉज माई प्रोजेक्ट एंड लो लेवल डिजाइन, बिकॉज डीएसए जस्ट मुझे रिवाइज करना था. बट कितना मुश्किल था आपको वो सब अपॉर्चुनिटी मिलना? अभी जैसे मैं अप्लाई कर रही थी तो मैं रेफरल के थ्रू अप्लाई करती थी, लेकिन तब भी मुझे कॉल्स नहीं आ रहे थे. ये रिसेशन वगैरह का जो भी था मार्केट कंडीशन के वजह से, तो मैं कंटिन्यूअसली अप्लाई कर रही थी, कॉल्स नहीं आ रहे थे, तब भी मैं रेफरल ले रही थी. एक टाइम पे ऐसा लग रहा था मैं क्यों अप्लाई कर रही हूँ, आ ही नहीं रहा कॉल्स, लेकिन फिर मैं करते रही अप्लाई. तो एक बार माइक्रोसॉफ्ट का आ गया डायरेक्टली, मुझे टेस्ट का लिंक आया. ग्रेट. तो वहाँ से फिर रेफरल लेके अप्लाई किया था. रेफरल लेके मैं अप्लाई कर रही थी. गॉट इट. एंड रेफरल लेने के लिंक्डइन यूज किया? फिर लिंक्डइन यूज किया, वहाँ पे कोल्ड मैसेजेस किए लोगों को. फिर जब कोल्ड मैसेजेस कर रहे थे, लाइक कितने मैसेजेस के बाद एक जॉब एप्लीकेशन के मेले 10-12 लोगों को मैसेज करते हैं, एक या कोई दो, एक दो करते थे, कभी कभी नहीं करते थे. एग्जैक्टली. सो जनरली इफ यू आर आल्सो अप्लाइंग, तो इफ यू आर लाइक सेंड मैसेज टू 10 पीपल, एक ना एक कोई ना कोई आपको रेफरल दे देता है. एंड एटलीस्ट ऑलवेज गेट अ रेफरल बिफोर अप्लाइंग टू एनी जॉब. एंड वन सजेशन फॉर योर यंगर सेल्फ? ओके, सो हमने मैं जब कॉलेज में थी तो मेरा सबसे बड़ा मिस्टेक मुझे ये लगता है कि मैं अवेयर नहीं थी कि टेक इंडस्ट्री में क्या चल रहा है. मैं हमेशा से जाना चाहती थी माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनी में, लेकिन मुझे ये नहीं पता था, मैं लोगों से कनेक्ट नहीं करती थी, पता नहीं था कि एक्चुअली मैं जाना कैसे है. तो वो पाथ क्लियर होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और उसके अलावा ये नहीं सोचना है कि ये चीज़ मेरे से कैपेबल नहीं है, लाइक लोग कर रहे हैं मुझसे नहीं होगा. तो बस सोचना है कि ठीक है, पता करना है कैसे करना है और अपनी जर्नी स्टार्ट करनी है. ग्रेट. एंड लास्ट क्वेश्चन, लाइक व्हाट वाज द सैलरी व्हेन यू वर इन टीसीएस एंड हाउ मच लाइक एक्स? सो इट वाज, या आई स्टार्टेड फ्रॉम 7 LPA इन टीसीएस एंड नाउ इट इज अराउंड 10x टाइम्स. अरे ग्रेट. Thank you so much. So can you please introduce yourself? Yeah, my name is Pankaj. So I'm a senior software engineer at Salesforce. Okay, great. So आपने अपनी जर्नी कहाँ से स्टार्ट करी थी एग्जैक्टली? मैंने ओपन डे से स्टार्ट किया था एंड देन आई मूव टू माइक्रोसॉफ्ट एंड देन नाउ आई एम इन सेल्सफोर्स. सो मतलब आप कौन से कॉलेज से हो, आपने किस चीज़ में? सो मैं हैदराबाद से हूँ. सो द कॉलेज नेम इज वर्धमान कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, एफिलेटेड टू JNTU. ओके, सो वील कंसिडर इट अ टीयर 2-3. सो ये जो आपको अपॉर्चुनिटी मिली थी, ऑन कैंपस मिली थी, ऑफ कैंपस मिली थी फर्स्ट? तो या इट केम टू आवर कॉलेज, बट देन आई वाज नॉट अवेलेबल एट दैट टाइम, सो आई वेंट टू ऑफ कैंपस. गॉट इट. सो व्हाट वाज द स्टार्टिंग सैलरी व्हिच यू स्टार्टेड विद? अराउंड 6 बेस. 6 LPA. या वो मतलब प्लस बोनस. गॉट इट, गॉट इट. सो अभी जब आपने स्विच किया फ्रॉम दैट कंपनी टू माइक्रोसॉफ्ट एंड देन सेल्सफोर्स, तो आपके इंटरव्यू राउंड्स किस टाइप के थे एंड इसमें आपका जो डीएसए लेवल था वर्सेस माइक्रोसॉफ्ट या सेल्सफोर्स के लिए, वो कितना ज़्यादा डिफरेंट था? सो ओपन टेक्स में इट वाज वेरी इजी टू मीडियम लेवल, बट ऑब्वियसली सेल्सफोर्स और माइक्रोसॉफ्ट में इट वाज लाइक मीडियम टू हार्ड. ओके, सो फोकस ज़्यादा कॉम्प्लेक्स डेटा स्ट्रक्चर्स पे थे, वेयर एज ओपन टेक्स थोड़ा वाज ऑन द मीडियम और नॉट इवन मीडियम, इजियर. इजी क्वेश्चन, मतलब बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे था और यहाँ पे आपका तो मीडियम हार्ड डीएसए टाइप क्वेश्चंस. ग्रेट. सो भी आपने माइक्रोसॉफ्ट से जब सेल्सफोर्स शिफ्ट किया, सो उसमें आपके HLD LLD? हाँ, एक 2 rounds वर DSA, 1 round वॉज लाइक LLD एंड सॉर्ट ऑफ HLD विथ मैनेजर एंड 1 director. गॉट इट. एक और क्वेश्चन है कि इफ़ यू हैव एनी सजेशन फॉर योर यंगर सेल्फ, कि अगर आप फिर से अपनी जर्नी स्टार्ट करते, सो व्हाट वुड दैट सजेशन बी? आई थिंक मैं थोड़ा कॉलेज से स्टार्ट करता पहले से, एंड आई वुड हैव बीन मोर अवेयर, आपके वीडियोज़ वगैरह देखता तो शायद और बेटर हेल्प हो जाती. थोड़ा मैंने आई थिंक जर्नी लेट स्टार्ट की, दैट्स इट. गॉट इट. सो लास्ट क्वेश्चन, अभी जब आपने सेल्सफोर्स ज्वाइन किया, उससे पहले माइक्रोसॉफ्ट की सैलरी का रेंज क्या था? वो कॉन्फिडेंशियल है. चलो ठीक है, थैंक यू सो मच. Nice to meet you. Follow Nishant Chahar. Thank you. Thank you so much for watching this video. I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी. And वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर अब तक नहीं किया है तो. And I'll see you in the next one. Tata.